topic for discussion is cell potential, which is also called as redox potential or voltage or electromotive force. So cell potential or redox potential is the measure of tendency of a chemical species to acquire electron or lose electron. And this is the tendency of oxidation or reduction. The tendency of a species to be oxidized or the tendency of a species to be reduced. This is called the cell potential. As cell reaction consists of two half cells, एक उसमें ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, दूसरा रिडक्शन रिएक्शन है. सो ऑक्सीडेशन रिएक्शन, द टेंडेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शन इज द ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एंड द टेंडेंसी ऑफ द रिडक्शन रिएक्शन इज द रिडक्शन पोटेंशियल एंड द सम ऑफ द ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एंड रिडक्शन पोटेंशियल इज द सेल पोटेंशियल. द सेल पोटेंशियल ऑफ अ सेल इज रिगार्डेड एज बीइंग मेड अप ऑफ टू सिंगल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. यानी एवरी रिडॉक्स रिएक्शन कंसिस्ट ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शन एंड रिडक्शन रिएक्शन. सो फॉर ऑक्सीडेशन रिएक्शन देयर इज अ टेंडेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन, सो दैट इज कॉल्ड द ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. एंड फॉर रिडक्शन रिएक्शन देयर इज अ टेंडेंसी ऑफ रिडक्शन. स्पॉन्टेनियस रिएक्शन की अगर हम बात करते हैं, सो द पोटेंशियल ऑफ रिडक्शन इज कॉल्ड रिडक्शन पोटेंशियल एंड द सम ऑफ द ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एंड रिडक्शन पोटेंशियल इज called the cell potential. The measure of tendency of loss of electron is oxidation. For example, ये एक species इसकी oxidation हो रही है, so इसकी एक oxidation potential है. The tendency of this M to lose electron is called the oxidation potential. Similarly, the measure of tendency of gain of electron, the tendency of this M power N plus to gain electron is called its reduction potential. And the sum of the oxidation potential and reduction potential is the cell potential. The cell potential is the sum of the oxidation potential and reduction potential. So the purpose of voltaic cell is to convert the free energy change of the spontaneous reaction into the kinetic energy of electron moving through an external circuit. So this electrical energy is proportional to the cell potential or difference in electron potential between two electrodes. Voltaic cell se hum kya hasil karte hain? Voltaic cell is used for a spontaneous electrochemical reactions. So the chemical energy is converted into electrical energy. This electrical energy is proportional to the difference in electrical potential of the two electrodes. And this difference in electrical potential of two electrodes is called the cell potential. जिसको वोल्टेज भी कहते हैं या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी कहते हैं. सो फॉर स्पॉन्टेनियस इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस द सेल पोटेंशियल इज पॉजिटिव, फॉर नॉन स्पॉन्टेनियस इट इज नेगेटिव. एंड अगर जीरो हो तो वो रिएक्शन फिर इक्विलिब्रियम में होगा. यानी एज इलेक्ट्रॉन्स फ्लो स्पॉन्टेनियसली फ्रॉम द नेगेटिव टू द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड्स फ्रॉम एनोड टू कैथोड, दैट इज टूवर्ड्स द इलेक्ट्रोड विद मोर पॉजिटिव इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल. Electrons flow from the anode to cathode. So, from electrode with more positive electrical potential. यानी anode की electrical potential कम है और cathode की potential more positive है. So, from less to higher positive electrical potential, the electrons flow. So, thus when the cell operates, there is a positive cell potential. And E of the cell is positive. Our non-spontaneous ke liye negative. And negative cell potential is associated with the non-spontaneous. Our zero bhi ho sakta hai. If E of the cell is zero, the reaction has reached equilibrium and cell cannot do no more work. Unit of the cell potential, it is measured in volt. Unit of the cell potential is volt. And it is represented by V. Ab volt kya hai? Kaise define kar sakte hain? देखिए सेल वोल्टेक सेल में क्या होता है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज जनरेटेड. और ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहाँ से जनरेट हो रही है? बाय द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द एनोड टू कैथोड. सो मींस देयर इज अ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. और इलेक्ट्रॉन एक्चुअली दिस इज अ चार्ज.
So this electrical energy is generated by flow of charge. अब एनर्जी को अगर हम जूल में मेजर कर सकते हैं, तो अगर इफ वन जूल ऑफ वर्क इज डन और वन जूल ऑफ एनर्जी इज जनरेटेड बाय द फ्लो ऑफ वन कूलम ऑफ चार्ज बिटवीन टू इलेक्ट्रोड्स, देन द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू इलेक्ट्रोड इज सेड टू बी वन वोल्ट. ये इसकी डिफिनेशन हो जाती है. अगर एक जूल एनर्जी जनरेट हो जाती है किस चीज से? By the flow of one coulomb of charge between two electrodes. And one coulomb of charge flows between two electrodes and it generates one joule of energy or one joule of work done, then the difference between the two electrodes is said to be one volt. So that is the cell potential. One volt will be the cell potential of that cell if one joule of energy is generated by flow of one coulomb of charge. So the potential difference between two electrodes is said to be 1 volt if 1 joule of energy is released by the flow of 1 coulomb charge between the electrodes. Mathematically, volt is defined as J by C, J per coulomb of charge. The measured potentials, अब ये तो हो गया measured cell potential है. एक term use करते हैं standard cell potentials. So the measured potential of voltaic cell is affected by changing the concentration as the reaction proceeds and by energy loss due to heating of the cell and external circuits. जब हम voltaic cell construct कर लेते हैं और इसकी potential measure कर लेते हैं by voltmeter, that is the measured cell potential. अब अगर हमने दो cells को compare करना है तो best cell कौन सा होगा जिसमें से इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेटेड हायर है, यानी जिसका सेल पोटेंशियल हायर होगा. लेकिन मेजर्ड सेल पोटेंशियल के बेस पर हम कंपेयर नहीं कर सकते, कुछ कंडीशंस स्पेसिफाई करने पड़ेंगे. जिस तरह कंसंट्रेशंस हैं, यानी अगर हम कंडीशन स्पेसिफाई कर सकते हैं, कर लेते हैं, तो फिर वो पोटेंशियल कहलाएगा स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल. सो वेरियस सेल्स आर कंपेयर्ड, कैन बी कंपेयर्ड on the basis of standard cell potential. So standard cell potential kya hai? That is represented by E of the cell, aur iske upar ye standard condition laga lete hain. Standard cell potential is the cell potential measured under standard conditions. Standard condition means temperature 298, concentration 1 molar, pressure for gaseous species 1 atmosphere, aur electrodes pure solid mein honge. So under these conditions, the cell potential is called a standard cell potential. फॉर एग्जाम्पल, ये कॉपर और जिंक का जब हमने डिस्कस किया है, जिंक कॉपर सेल्स के लिए, तो इसके लिए स्टैंडर्ड कंडीशन क्या होंगे? कंसंट्रेशन ऑफ जिंक आइंस, कंसंट्रेशन ऑफ कॉपर आइंस, ये 1 मोलर होंगे और इसका टेम्परेचर 298. सो अंडर दीज कंडीशन द सेल पोटेंशियल इज सेड टू बी स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल, और वो है इस कंडीशन में वो 1.10 वोल्ट के बराबर होता है. सो दिस इज द स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल फॉर द जिंक कॉपर सेल्स. यानी ये ओवरऑल रिएक्शन है जिसमें से कॉपर की कंसंट्रेशन 1 मोलर रख लेते हैं और जिंक की कंसंट्रेशन भी 1 मोलर और टेम्परेचर 298 होगा. सो अंडर दिस कंडीशन द सेल पोटेंशियल विल बी इक्वल टू 1.10 वोल्ट एंड दिस इज कॉल्ड द स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल्स. अब ये सेल पोटेंशियल, दिस इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू हाफ सेल्स पोटेंशियल्स, रिडक्शन हाफ सेल पोटेंशियल, ऑक्सीडेशन हाफ सेल पोटेंशियल्स. तो जिस तरह सेल पोटेंशियल स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल हो सकता है, तो इसी तरह इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में हम एक्सप्रेस कर सकते हैं. सो स्टैंडर्ड, उसको कहेंगे स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या स्टैंडर्ड हाफ सेल पोटेंशियल्स. द स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इज द पोटेंशियल एसोसिएटेड विद द गिवन हाफ रिएक्शंस व्हेन ऑल द कंपोनेंट्स आर इन देयर स्टैंडर्ड स्टेट. By convention, a standard electrode potential always refers to half reaction written as a reduction. For example, ये zinc copper cells की अगर हम बात करते हैं, तो इसमें एक oxidation reaction है, एक reduction reaction है. तो इस sentence का क्या मतलब है? By convention, a standard electrode potential always refers to half reaction written as reductions. यहाँ पर हमारे पास एक oxidation है, एक reduction है. So ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड, ये तो सिंपल है.
के टेंडेंसी ऑफ कॉपर टू बी रिड्यूस्ड। और जब हम एनोड की बात करते हैं को यानी स्टैंडर्ड पोटेंशियल ऑफ एनोड, तो इसका भी यही मतलब होगा कि रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ जिंक। यानी हम जब एक्सप्रेस करेंगे, जब भी हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बात करते हैं तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की हमेशा मतलब यही होगा कि रिडक्शन पोटेंशियल। द स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फॉर जिंक हाफ रिएक्शंस एंड फॉर कॉपर हाफ रिएक्शंस रेफर टू द प्रोसेस रिटन एज रिडक्शंस। यानी जिंक की भी रिडक्शन हो रही है और कॉपर की भी रिडक्शन हो रही है। सो ये यानी जब भी हम रिडक्शन हाफ सेल पोटेंशियल की बात करते हैं तो इसका मतलब रिडक्शन ही होगा। रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ जिंक एंड रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कॉपर, जब दोनों को ऐड करेंगे तो वो हो जाएगा सेल पोटेंशियल। द रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कॉपर एंड द रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ जिंक, द सम ऑफ द रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड एंड रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ एनोड इज इक्वल टू द सेल पोटेंशियल। लेकिन एक्चुअली जिंक की तो ऑक्सीडेशन हो रही है। द ओवरऑल सेल रिएक्शन इन्वॉल्व्स ऑक्सीडेशन ऑफ जिंक एट एनोड, नॉट द रिडक्शन। तो इसलिए अगर हमने ओवरऑल रिएक्शन को लेना है तो इस जिंक वाली रिएक्शन को रिवर्स कर इन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा जिंक टू जिंक ऑक्सीडेशन। तो अब इसका जो जिंक जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा इसके साथ में नेगेटिव साइन लगा लेते हैं। तो फिर जब दोनों को ऐड करेंगे यानी ई ऑफ द कॉपर प्लस और ई ऑफ द जिंक, क्योंकि ई ऑफ द जिंक का मतलब तो रिडक्शन होता है, लेकिन इस प्रोसेस में रिडक्शन नहीं है, ऑक्सीडेशन हो रही है, तो इस रिएक्शन को हम इन्वर्ट कर लेते हैं तो इसका वो हाफ सेल पोटेंशियल भी इन्वर्स हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। फिर जब दोनों को ऐड कर लेते हैं तो ये डिफरेंस आ जाता है। तो इसलिए हम ये डिफाइन ऐसा भी कर सकते हैं, द डिफरेंस इन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल्स ऑफ टू इलेक्ट्रोड्स, द डिफरेंस इन पोटेंशियल ऑफ टू इलेक्ट्रोड्स इज कॉल्ड द सेल पोटेंशियल। लेकिन ये एक्चुअली होता है सम ऑफ द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ एनोड एंड कैथोड। लेकिन बाय कन्वेंशंस एनोड को भी रिडक्शन में ही ले लेते हैं, लेकिन चूंकि रिडॉक्स रिएक्शन में दोनों रिडक्शन नहीं होते, एक ऑक्सीडेशन है एक रिडक्शन है, तो एक को इन्वर्ट कर लेते हैं, तो फिर इसलिए इसको डिफरेंस डिफिनीशन बाय डिफिनीशन इसको हम डिफरेंस कह देते हैं। तो ये यानी यहां पर हमने स्टार्ट में लिया था, ये यहां पर लिखते हैं ई ऑफ द सेल इज इक्वल टू ई एनोड प्लस ई कैथोड। अब ये एनोड को भी रिडक्शन की फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। इसको अगर हम ऐसे लिख लेते हैं, इस एनोड को मैं दूसरी तरफ लिख लेता हूं, अब ये ई ऑफ द सेल इज द सम ऑफ द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कैथोड एंड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ एनोड। बाय कन्वेंशन ईच इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मींस रिडक्शन पोटेंशियल। तो अगर हम यहां पर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ एनोड की बात करते हैं तो ये भी इसका भी मतलब यही होगा कि रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ एनोड। लेकिन चूंकि एनोड की ऑक्सीडेशन हो रही है तो इसलिए इसको हम नेगेटिव की फॉर्म में लिख लेते हैं। तो यहां पर फिर हमारे पास ये डिफरेंस में आ जाता है, बाय डेफिनेशन वी से दैट दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द टू इलेक्ट्रोड पोटेंशियल्स। सो बिकॉज इलेक्ट्रॉन फ्लो स्पॉन्टेनियसली टुवर्ड द कॉपर इलेक्ट्रोड, इट मस्ट हैव अ मोर पॉजिटिव देन द जिंक, देयरफॉर ई ऑफ द सेल विल बी पॉजिटिव। तो जनरलाइज कर लेते हैं, द स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल इज द डिफरेंस बिटवीन द स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द कैथोड हाफ रिएक्शंस एंड द स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ एनोड हाफ रिएक्शंस। इस वजह से इसको हम डिफरेंस की तौर पर यानी बाय डेफिनेशन हम इसको डिफरेंस कहते हैं, लेकिन ये डिफरेंस नहीं है, ये सम है, ये इसकी थ्योरी है इसके बिहाइंड कि हम इस तरह जब नेगेटिव साइन क्यों यूज करते हैं। अब इसकी मेजरमेंट कैसे करते हैं, डिटर्मिनेशन ऑफ द ही ई हाफ सेल्स यानी रिडक्शन पोटेंशियल या ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को हम कैसे मेजर कर सकते हैं। तो इसके लिए एक स्टैंडर्ड जिस कोई भी
हाफ सेल्स की अलहदा सेपरेटली हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मैयर नहीं कर सकते। तो इस जिस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की जिस इलेक्ट्रोड की हम पोटेंशियल मालूम करना चाहते हैं उसको एक्सटेंडेड के साथ कंपेयर करना पड़ता है, एक्सटेंडेड के साथ कंपेयर कर लेते हैं। तो इसका मतलब फॉर द मेजरमेंट ऑफ द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल अ स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड इज यूज्ड। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड क्या होते हैं? स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड इज यूज्ड टू मेजर द इलेक्ट्रोड ऑफ द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ एन अननोन इलेक्ट्रोड। तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, उनमें से एक है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड्स। स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कंसिस्ट ऑफ स्पेशली प्रिपेयर्ड प्लेटिनियम इलेक्ट्रोड इमर्ज्ड इन वन मोलर एक्वस सॉल्यूशन ऑफ स्ट्रॉन्ग एसिड थ्रू विच हाइड्रोजन गैस एट वन एटमॉस्फेयर इज बबल्ड। ये स्ट्रक्चर है, यहाँ पर ये स्पेशली प्रिपेयर्ड प्लेटिनियम इलेक्ट्रोड हैं और इसको वन मोलर एसिड में इंसर्ट कर लेते हैं और इस पर गैस हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं जिसका प्रेशर होगा वन एटमॉस्फेयर। सो दिस इज कॉल्ड स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। ये इसका स्ट्रक्चर है। स्ट्रक्चर क्या है? इट कंसिस्ट ऑफ अ स्पेशली प्रिपेयर्ड प्लेटिनियम इलेक्ट्रोड इमर्ज्ड इन वन मोलर सॉल्यूशन ऑफ अ स्ट्रॉन्ग एसिड एंड हाइड्रोजन गैस इज बबल्ड एट दिस इलेक्ट्रोड एट वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर। सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। वर्किंग कैसे करता है और इसका मकसद क्या है, किस लिए यूज करते हैं? इट इज यूज्ड टू मेजर द पोटेंशियल ऑफ एन अननोन इलेक्ट्रोड। फिर वर्किंग किस तरह करते हैं? दिस स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड इज कपल्ड विद अननोन इलेक्ट्रोड और ओल्ड मीटर के जरिए सेल पोटेंशियल नोट कर लेते हैं। तो ये सेल पोटेंशियल ये बराबर होगा ई ऑफ कैथोड माइनस ई ऑफ एनोड। तो इसमें से एक तो हाइड्रोजन है, या तो एनोड होगा या कैथोड होगा, इसको असाइन करते हैं वैल्यू 0.00 वोल्ट। तो ई ऑफ द सेल वोल्ट मीटर से आ जाएगा और स्टैंडर्ड की वैल्यू नोन है तो अननोन की वैल्यू हम मालूम कर सकते हैं। तो ये इसका वर्किंग है। इसकी स्ट्रक्चर किस तरह है? द स्टैंडर्ड रेफरेंस हाफ सेल हैज इट्स स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एज जीरो। द स्टैंडर्ड रेफरेंस हाफ सेल इज स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विच कंसिस्ट ऑफ स्पेशली प्रिपेयर्ड प्लैटिनियम इलेक्ट्रोड इमर्ज्ड इन वन मोलर एक्वस सॉल्यूशन ऑफ स्ट्रॉन्ग एसिड दैट इज हाइड्रोजन आयंस थ्रू विच हाइड्रोजन गैस इज बबल्ड। तो अब यहां पर इस हाइड्रोजन की या तो ऑक्सीडेशन होनी है या रिडक्शन होनी है। यानी अगर रिडक्शन है तो इस तरह फॉरवर्ड, अगर ऑक्सीडेशन है तो रिवर्स डायरेक्शन में आ जाएगा। दोनों केस में इसके लिए ई ऑफ द रेफरेंस दैट इज कॉल्ड असाइंड एज 0.00 वोल्ट। अब जिसकी जिस इलेक्ट्रोड की हमने पोटेंशियल मालूम करनी है उस इलेक्ट्रोड को इस हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ कपल कर लेते हैं तो इसका बन जाएगा एक वोल्टेज सेल और इस वोल्टेज सेल का फिर सेल पोटेंशियल हम नोट कर लेते हैं बाय वोल्ट मीटर। यानी सेल का सेल पोटेंशियल हम नोट कर सकते हैं बाय वोल्ट मीटर, लेकिन एक इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मालूम नहीं कर सकते, नोट नहीं कर सकते। तो एक इलेक्ट्रोड का अगर हम पोटेंशियल मालूम करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करते हैं कि एक्सटेंडर्ड को यूज करते हैं और स्टैंडर्ड डिफरेंट टाइप्स के हैं, उनमें से एक है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड्स। तो प्रोसेस क्या होगा? नाउ वी कैन कंस्ट्रक्ट अ वोल्टेज सेल कंसिस्टिंग ऑफ द रेफरेंस हाफ सेल एंड अनदर हाफ सेल हूज पोटेंशियल वी वांट टू डिटरमिन, यानी अननोन। एक हमारे पास रेफरेंस होगा और एक अननोन होगा। रेफरेंस है हाइड्रोजन जिसकी वैल्यू नोन है जीरो और अननोन की हमने फाइंड आउट करनी है। सो विद द ई ऑफ द रेफरेंस डिफाइंड एज द जीरो द ओवरऑल सेल अलाउ अस टू फाइंड द अननोन स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल्स। यानी हमारे पास ई ऑफ द सेल हम नोट कर लेते हैं वोल्ट मीटर से और ये दिस कंसिस्ट ऑफ ई ऑफ कैथोड माइनस ई ऑफ एनोड। अब अगर कैथोड अननोन है और एनोड हाइड्रोजन है, अच्छा इसमें हाँ अननोन को कैथोड को अननोन ले लिया है और एनोड को हाइड्रोजन ले लिया है रेफरेंस। अगर ऑक्सीडेशन अगर स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीडेशन हो रही है तो फिर अननोन किसके बराबर हो जाएगा? अननोन बराबर हो जाएगा ई ऑफ द सेल के, जो वोल्ट मीटर हमें रीडिंग दे रहते हैं वही अननोन के लिए हो जाएगा। इस तरह अगर रिवर्स हो, अगर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पर रिडक्शन हो रही है, इफ हाइड्रोजन इज रिड्यूस्ड, तो फिर क्या होगा? ये कैथोड ये जीरो हो जाएगा और एनोड अननोन हो जाएगा।
यानी हम जब एक हाइड्रोजन के साथ एक अननोन को कंबाइन कर लेते हैं, कपल कर लेते हैं, तो हमारे पास सेल बन जाएगा। अब दो पॉसिबिलिटीज हैं, एक ये है कि हाइड्रोजन पर ऑक्सीडेशन हो रही हो या हाइड्रोजन पर रिडक्शन हो रही हो। अगर हाइड्रोजन पर ऑक्सीडेशन हो रही है तो इसका मतलब हाइड्रोजन, ये स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ये हो जाएगा एनोड और अननोन हो जाएगा कैथोड। सो ई ऑफ द सेल विल बी इक्वल टू ई ऑफ कैथोड माइनस ई ऑफ हाइड्रोजन ऑफ द रेफरेंस। तो चूंकि रेफरेंस जीरो है तो ई ऑफ द सेल विल बी इक्वल टू ई ऑफ द अननोन। इसी तरह अगर स्टैंडर्ड हाइड्रोजन रिडक्शन, ये स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड अगर पॉजिटिव होगा तो इसका मतलब फिर इस पर अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो इसका मतलब इस पर रिडक्शन हो रही है। तो जब स्टैंडर्ड पर रिडक्शन है तो फिर अननोन हो जाएगा एनोड। यानी ई ऑफ द सेल, एज वी नो ई ऑफ द सेल इज इक्वल टू ई एनोड माइनस ई ई कैथोड माइनस ई एनोड। अब अगर स्टैंडर्ड हाइड्रोजन जो रेफरेंस है अगर वो कैथोड हो जाए, उस पर रिडक्शन है, तो ये हो जाएगा जीरो और माइनस अननोन। सो अननोन की वैल्यू क्या हो जाएगी? ई ऑफ द सेल विल बी इक्वल टू माइनस अननोन। यानी अननोन की वैल्यू क्या हो जाएगी? माइनस ई ऑफ द सेल। जो वोल्ट मीटर की रीडिंग है उसके साथ नेगेटिव साइन लगा है, वो हो जाएगी वैल्यू ऑफ द अननोन। सो इस तरीके से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ये अभी ये स्पेसिफिक एग्जाम्पल दिया गया है, फिगर 2.8, ये 2.8 है। इसमें क्या किया है कि हम इस जिंक की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मालूम करना चाहते हैं यूजिंग दिस स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो प्रोसेस क्या करते हैं कि स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को जिंक के साथ कपल कर लेते हैं, जिंक इलेक्ट्रोड के साथ। और ये जिंक इलेक्ट्रोड हाफ सेल है, कंसिस्ट ऑफ जिंक इलेक्ट्रोड इमर्ज इन जिंक नाइट्रेट सॉल्यूशंस। इस तरह सेल बना लेते हैं, इसमें वोल्ट मीटर लगा लेते हैं और इस सेल का वोल्ट ई ऑफ द सेल नोट करते हैं बाय वोल्ट मीटर एंड और ये बराबर है 0.76 वोल्ट। मेजरमेंट्स इंडिकेट्स दैट स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड इज रिलेटिवली पॉजिटिव। जब ये रिलेटिवली पॉजिटिव हो गया तो इसका मतलब ये कैथोड है, तो कैथोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जीरो जीरो है और एनोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमने फाइंड आउट करना है, वो हो जाएगा अननोन। और ई ऑफ द सेल वो वोल्ट मीटर से आ जाएगा 0.76 वोल्ट। यानी ई ऑफ द सेल इज इक्वल टू, जिस तरह हमने पहले यहां पर डिस्कस किया है, इधर अगर मैं ये लिख लूं, ई ऑफ द सेल इज इक्वल टू E of cathode minus E of anode. So E of the cell ये तो आ गया यहां 0.76 volt और E of cathode, क्योंकि हाइड्रोजन पर रिडक्शन हो रही है तो ये हो जाएगा 0.00 और माइनस E of anode, वो हमने फाइंड आउट करना है, तो वो हो जाएगा E of the zinc। तो E of the zinc क्या हो जाएगा? E of the zinc will be equal to minus, so E of zinc will be equal to minus 0.76 वोल्ट। इस तरह एक का हम मालूम कर सकते हैं। ये क्या लिखा है इसमें, अ वोल्टिक सेल हैज द जिंक हाफ रिएक्शन ऑन वन हाफ सेल एंड हाइड्रोजन रेफरेंस हाफ रिएक्शन इन द अदर। द मैग्नीफाइड व्यू ऑफ द हाइड्रोजन हाफ रिएक्शन शोज टू हाइड्रोजन आयन बीइंग रिड्यूस्ड। यहां पर ये इसमें रिडक्शन हो रही है और यहां पर फिर ऑक्सीडेशन हो जाएगी। द Zn इज नेगेटिव एंड द सेल पोटेंशियल इज 0.76 वोल्ट। द पोटेंशियल ऑफ द स्टैंडर्ड रेफरेंस इलेक्ट्रोड इज डिफाइंड एज 0.00, सो द सेल पोटेंशियल इक्वल्स द नेगेटिव ऑफ द एनोड पोटेंशियल। सो ई ऑफ द जिंक विल बी इक्वल टू माइनस 0.76। इसी तरह अब अगर इस जिंक को हम कॉपर के साथ कॉपल कर लेते हैं, ये इसमें डिस्कस नहीं किया है, तो
वो एग्जाम्पल इसमें नहीं गिवन है, यानी अगर जिंक कहा गया, अभी हमारे पास ये मालूम हो गया है, हाँ ये यहाँ पर गिवन है, ठीक है। हाँ दूसरे, नाउ लेट्स रिटर्न टू द जिंक कॉपर सेल एंड यूज द मेजर्ड वैल्यू ऑफ ई ऑफ द सेल 1.1, यानी सेल पोटेंशियल हमारे पास उसकी है वोल्ट मीटर से 1.1 आ जाती है। अब इससे कॉपर की हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, जिंक का तो यहाँ पर हमने कर दिया है, तो इस जिंक को अगर एज अ रेफरेंस यूज करते हैं, सो ई ऑफ द सेल किसके बराबर है, ई ऑफ कैथोड माइनस ई ऑफ एनोड, ई ऑफ द सेल वोल्ट मीटर से 1.1 और कैथोड का फाइंड आउट करना है कॉपर का, और एनोड का यूज कर ले माइनस 0.76, तो इसे किया जाता है, दोनों को ऐड कर लेते हैं, ई ऑफ एनोड प्लस ई ऑफ कैथोड। अब ये नेगेटिव साइन इस नेगेटिव साइन की वजह से हैं, तो सिंपली कैथोड से एनोड माइनस कर लेते हैं, तो ई ऑफ द कॉपर विल बी 0.34। तो इसी तरह कोई भी हाफ सेल हम कपल कर सकते हैं विद द स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड्स एंड वी कैन फाइंड आउट द सेल पोटेंशियल ऑफ एन अननोन।